أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال إن الله تعالى نظر في قلوب العباد فاختار محمدا صلى الله عليه وسلم فبعثه برسالته وانتخبه بعلمه ثم نظر في قلوب الناس بعده فاختار له أصحابا فجعلهم وزراءه ونصر دينه أو كما قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. دوستو بزرگو اور بھائیو, ہم سب تک قیامت تک آنے والے انسانوں تک جو دین پہنچا ہے وہ صحابہ کی جماعت کے ذریعے سے پہنچا ہے. صحابہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام اور امت کے درمیان میں واسطہ ہیں, اس لیے صحابہ معصوم تو نہیں ہیں لیکن محفوظ ہیں. انبیاء علیہ السلام معصوم ہوا کرتے ہیں, تمام چھوٹی بڑی غلطیوں سے, صغیرہ کبیرہ گناہوں سے. صحابہ معصوم تو نہیں ہیں لیکن محفوظ ہیں, من حیث الجماعہ سب محفوظ ہیں, عادل ہیں. الصحابۃ کلہم عدول, سارے صحابہ عادل ہیں, ثقہ ہیں, قابل اعتماد ہیں, قابل بھروسہ ہیں. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ان اللہ تعالی نظر فی قلوب العباد, اللہ تعالی نے اپنے سارے بندوں کے دلوں پر نگاہ ڈالی. نظر فی قلوب العباد فاختار محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ تعالی نے سارے بندوں پر نگاہ ڈالنے کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند فرمایا. فبعثه برسالته وانتخبه بعلمه, رسالت و نبوت کے لیے آپ کو منتخب کیا اور اپنا خصوصی علم دینے کے لیے آپ کا اللہ تعالیٰ نے انتخاب کیا. اور پھر فرمایا ثم نظر فی قلوب الناس بعدہ, اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اور انسانوں پر نگاہ ڈالی. فاختار اللہ لہ اصحابا, تو آپ کے لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھیوں کو جن کو صحابہ کہا جاتا ہے منتخب کیا, پسند فرمایا. پھر فرمایا کہ فجعلہم انصار دینی, انصار نبیہ و وزرائہ, اپنے نبی کے وزیر اور اپنے نبی کے دین کے انصار کے طور پر صحابہ کو قبول فرمایا. تو صحابہ دین کے مددگار ہیں, دین کے ناشر ہیں, دین کے مبلغ ہیں, دین کے داعی ہیں, دین کے محافظ ہیں اور اللہ کے نبی کے وزیر اور نائب ہیں. حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ من کان مستنا فلیستن بمن قد مات فإن الحی لا تؤمن علیہ الفتنہ اولئک اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کانوا خیر هذه الامة ابرها قلوبا وعمقها علما واقلها تکلفا فاختارهم اللہ سبحانہ وتعالی لصحبت نبیه ولنشر دینه
फरमाया कि तुम में से कोई आदमी अगर अपनी जिंदगी के लिए किसी को आइडियल, नमूना, उस्वा, कुदवा, राइद और कायद और नमूना बनाकर जिंदगी गुजारना चाहता है तो उसे चाहिए कि जो दुनिया से जा चुके हैं उनको उस्वा बनाए। इसलिए कि जो आदमी जिंदा है, क्या पता है कि आज वो सही रास्ते पे है, कल उस रास्ते से वो भटक जाए, उसके लिए खतरा लगा हुआ है। लेकिन जिनके वफात पर उनके ईमान, उनके यकीन और उनसे अल्लाह के राजी होने के मोहर लग चुकी है, ये लोग वो हैं जिनको उस्वा बनाया जा सकता है, कुदवा बनाया जा सकता है, आइडियल और नमूना बनाया जा सकता है। इसलिए वो कौन लोग हैं? फरमाया उलाइक अस्हाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो सहाबा की जमात है। कानु अफजल हादिल उम्मा या कानु खैर हादिल उम्मा, इस उम्मत का बेहतरीन तबका है। इस आसमान के नीचे, इस जमीन के ऊपर अंबिया के बाद इससे बेहतर कोई जमात नहीं देखी गई। अंबिया के बाद सहाबा का मकाम मर्तबा है, उनका दर्जा है। कानु खैर हादिल उम्मा अबर रहा कुलोबा, फरमाया कि दिल के बड़े नेक। जाहिर में आदमी नेक नजर आता है अपने वजाकता से, अपने लिबास और पोशाक से, अपनी शक्ल और सूरत से, अपनी बातचीत से, लेकिन असल नेकी दिल की नेकी है कि दिल आदमी का नेक हो, दिल में कुदूरत ना हो, दिल में कीना ना हो, दिल में हसद ना हो, दिल में मैल ना हो, दिल में अदावत ना हो, दुश्मनी ना हो, दिल में किब्र ना हो, दिल के अंदर जो है यानी आदमी की खुद पसंदी का जज्बा ना हो, तमाम अमराज बातिनी से और तमाम रजाइल से दिल पाक होना चाहिए। इसलिए कि कल क़यामत के दिन फरमाया आदमी को जो चीज काम देगी, जिससे आदमी की नजात होगी, वो कल्ब सलीम है। मालूम वाला बनून इल्ला मन अतल्लाह बिकल्ब सलीम, फरमाया वो दिन जब ना माल काम आए ना औलाद काम आएगी। काम आने वाली चीज क्या है? इल्ला मन अतल्लाह बिकल्ब सलीम, जो कल्ब सलीम लेकर आए, जिसका दिल रोगी ना हो, जिसका दिल बीमार ना हो, कुफ्र से, शिर्क से, निफाक से, हसद से, कीना से, दुनिया की मोहब्बत से, जहां की तलब से, माल की तलब से, इन तमाम रजाइल से जिसका दिल पाक होगा, यही दिल आदमी को काम देगा। इसलिए कि अल्लाह की नजर न तुम्हारी शक्लों पर है, न सूरतों पर है, न तुम्हारे मालों पर है। इन अल्लाह ताला ला यंजुरु इला सुवरिकुम वला इला अजसामिकुम वला इला अमवालिकुम वलाकिन यंजुरु इला कुलूबिकुम व अमालिकुम। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह ताला तुम्हारी शक्लों को नहीं देखते कि कौन हसीन है, कौन कबी है, कौन खूबसूरत है, कौन बदसूरत है, कौन काला है, कौन गोरा है, कौन जसीम व लहीम है, कौन ज़ईफ व हजील है। अल्लाह ताला इनको नहीं देखते, तुम्हारे मालों को देखते कि तुम में कौन साहिब सरवत और साहिब दौलत है, कौन तुम में जो है वो गरीब व फकीर है, अल्लाह इसको भी नहीं देखते। वलाकिन यंजुर इला कुलूबिकुम व अमालिकुम, अल्लाह ताला तुम्हारे दिलों को देखते हैं कि तुम्हारे दिलों में क्या चीज है, और फिर तुम्हारे बदन से निकलने वाले आमाल का क्या रुख है, आमाल में सलाह है या फसाद है, खैर है या शर है, अल्लाह ताला इनको देखकर फैसला फरमाते हैं। एक हदीस में आका ने फरमाया ला फजला लि अरबियन अला अजमियन वला लि अजमियन अला अरबियन वला लि अस्वद अला अबयजा वला लि अबयज अला अस्वद इल्ला बितक्वा कुल्लुकुम मिन आदम व आदम मिन तुराब, कि किसी अरबी को किसी अजमी पर, किसी अजमी को किसी अरबी पर, किसी गोरे को किसी काले पर, किसी काले को किसी गोरे पर कोई फजीलत नहीं है। गोरा कहे साहब काले से मैं तुमसे अफजल हूं, कोई अरबी कहे अजमी से मैं तुमसे अफजल हूं, फरमाते इसका हक किसी को नहीं है। काला गोरा अरबी अजमी अल्लाह ने बनाया है, कोई आदमी खुद गोरा नहीं होता, कोई आदमी खुद काला नहीं होता, अल्लाह का बनाया हुआ इंसान है।
कोई आदमी अरब में पैदा खुद नहीं होता, अजम में खुद पैदा नहीं हो जाता अपनी मर्जी से। अल्लाह ने जिसे जहां जिस खानदान में पैदा फरमाया उसी खानदान में उसी मुल्क में उसकी कबीले में वो पैदा होता है, इसलिए आदमी का कोई कमाल नहीं है। फरमाया कुल्लुकुम मिन आदम, अल्लाह के यहां बुनियाद तकवा है, जिसके दिल में अल्लाह का डर, अल्लाह का खौफ, अल्लाह का लिहाज, खलवत में, जलवत में, तन्हाइयों में, मजमे में, रात के अंधेरों में, दिन के उजाले में, मस्जिद में, बाजार में, जिस हाल में हो, अल्लाह का खौफ जिसके दिल में है वही अल्लाह को ज्यादा, अल्लाह के यहां वो अजीज है, अल्लाह के यहां उसका मकाम मर्तबा है। कुल्लुकुम मिन आदम व आदम मिन तुराब, तुम सब की असल एक है, वो आदम है और आदम की असल मिट्टी है। तो गया कि तुम सब मिट्टी से हो, मिट्टी से बनाए गए हो। तो आज मेरे दोस्तों सहाबा के फरमाया कि अबर रहा कुलूबा, वो दिल के बड़े पाकीदा, दिल के बड़े नेक हैं, दिल में उनके पास कोई रोग नहीं है, दिल में उनकी कोई बड़ाई नहीं है। लोग हजरत अमीर माविया और हजरत अली रजी के दरमियान में जो मुशाजरात हुए थे, जिसको जंग सिफीन कहा जाता है, उसकी बुनियाद पर बास लोग हजरत अमीर माविया पर, बाद लोग हजरत अली पर तान लान तान तशनी करते, हालांकि वो दिल के पाक थे। जब कैसर रूम ने, जब अमीर माविया रजी अल्लाह अनहु और हजरत अली के दरमियान में इस तरह के जंग हो गई, तो कैसर रूम ने मौका गनीमत जानकर हजरत अमीर माविया को लिखा कि मालूम हुआ कि आपके साथी ने आपको यह नशाना बनाया है, आपसे जंग छेड़ रखी है, अगर आप कहें तो हम आपकी मदद करेंगे, इतना बड़ा लश्कर भेजेंगे कि उसका पहला सिपाही अरब में होगा, उसका आखिरी सिपाही रोम में होगा, आप बस इजाजत दे दो। अगर इनके दिलों में एक दूसरे के बारे में कोई मैल होता, कोई दुश्मनी होती, कोई अदावत होती, तो मौका गनीमत समझते और उसकी कुमक उसकी मदद ले लेते। लेकिन क्या जवाब दिया था हजरत अमीर माविया रजी अल्लाह अन्हु ने, फरमाया वो रूमी कुत्ते, खिताब किया है वो रूमी कुत्ते, हमारे दो भाइयों का इख्तलाफ है, हमारे इख्तलाफ से तो फायदा उठाकर तो हम पे हमला करना चाहता है, और हम अब तो अपनी मदद का गोया कि हमका लालच दे रहा है। सुन ले, अगर तो हम पर हमला करना चाहे और हम अरब और मुसलमानों पर, तो मैं अमीर हजरत अली से मुसालहत करूंगा और हम दोनों मिलकर हम तुम पर हमला करेंगे और तेरे जितने इलाके और शहर है सबको छीन लेंगे और तुझे मार भगाएंगे, हमें तेरी मदद की जरूरत नहीं है, हमारा आपस का इख्तलाफ है, होता रहेगा, हम एक हैं। तो इससे अंदाजा कर सकते हैं कि सहाबा का दिल एक दूसरे के लिए कैसे पाक और साफ था। किसी ने हजरत अली से पूछा रजी अल्लाह अन्हो कि अमीरे माओ के बारे में आपका क्या ख्याल है, अजीब बात फरमाई, फरमाया हम भी मोमिन हैं वो भी मोमिन हैं, वो भी अल्लाह उसके रसूल को मानते हैं, हम भी अल्लाह उसके रसूल को मानते हैं, हमारा ईमान उनसे ज्यादा नहीं है, उनका ईमान हमसे ज्यादा नहीं है, हम सब ईमान में बराबर हैं, बस सारे चीज बस एक मसले में हमारा उनका इख्तलाफ है, वो खून उस्मान है, हजरत उस्मान के खून के बारे में उनका हमारा इख्तलाफ है, बस उसमें गलत फहमियां हुई हैं, उनसे खता इश्तेहादी हुई है, लिहाजा वो भी जन्नती हम भी जन्नती हैं। तो गज मेरे दोस्तों, इस बुनियाद पर अगर सहाबा के दरमियान में जो इख्तलाफ हुए उसको बुनियाद बनाकर अगर कोई आदमी किसी सहाबी पर लान तान करता है, किसी सहाबी के बारे में जबान तान दराज करता है, तो सहाबा का को कुछ नुकसान नहीं होगा, नुकसान कहने वालों का होगा। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه, انصار و مهاجرین جو سابقین اولین میں ہیں, اللہ ان سے اور ان کے پیچھے پیچھے ان کی صفت اور ان کی صفات کے ساتھ چلنے والے ان کے نقش قدم پر اللہ ان سب سے راضی ہو گیا ہے, اللہ راضی ہو گئے, اور کیا چاہیے, اللہ کی رضا کے بعد کسی آدمی کو حق نہیں بنتا ہے کہ ان پر انگلی اٹھائے۔ اس لیے میرے دوستوں یہ بات اس لیے عرض کی جا رہی ہے
कि आजकल ये बला, ये मुसीबत आम हो रही है, जैसे अल्लाह के नबी के शान में गुस्ताखी की जा रही है, इसी तरह सहाबा, हुजूर के सहाबा की शान में भी गुस्ताखियां की जा रही है। अल्लाह के नबी ने इसीलिए फरमाया, अल्लाह अल्लाह फी अस्हाबी, मेरे सहाबा के बारे में अल्लाह से डरो, मेरे सहाबा के बारे में अल्लाह से डरो। फमन अहब्बहुम फबिहुब्बी अहब्बहुम, फरमाया जो मेरे सहाबा से मोहब्बत करे, ये दलील है इस बात की कि उसके दिल में मेरी मोहब्बत है। वमन अबगदहुम फबिबुग्दी अबगदहुम, फरमाया जो मेरे सहाबा से बोझ रखे, अदावत रखे, दिल में मैल हो, इस बात की अलामत है कि उसके दिल में मेरे बारे में मैल है, उसका दिल मेरे बारे में साफ नहीं है। फमन आदाहुम फकद आदानी, जो मेरे सहाबा को तकलीफ दे उसने मुझे तकलीफ दी है। ओमन आदानी फकद आदल्लाह, जिसने मुझे तकलीफ दी वो अल्लाह को तकलीफ देने वाला है। ओमन आदल्लाह यूशिकुल्लाह याखुदहु, फरमाया कि जो अल्लाह को ज़ियत पहुंचाए, करीब है कि अल्लाह ताला उसकी पकड़ कर ले। अल्लाह की पकड़ यह है, अल्लाह उसे हिदायत से महरूम कर देते हैं, अल्लाह ताला उसका रास्ता अल्लाह जो है उसे रास्ता भटका के छोड़ देते हैं, यह सबसे बड़ा अजाब है अल्लाह की तरफ से। इसलिए मेरे दोस्तों और भाइयों, सहाबा के बारे में जबान को महफूज रखना चाहिए, इसलिए कि सहाबा पर एतमाद अगर हट जाता है तो पूरा दीन की इमारत धड़ाम से ऊपर से नीचे आ जाती है। दीन पर एतमाद बाकी नहीं रहता, कुरान पर, हदीसों पर एतमाद बाकी नहीं रहता, इसलिए कि सहाबा मेयार हैं और उन पर भरोसा करने के बाद ही कुरान और हदीस हम तक पहुंचा है। लिहाजा कुरान भी और हदीसें भी अमल के लायक रहती हैं, वरना सहाबा अगर मजरूह हो गए, बीच का रास्ता, बीच का वास्ता अगर जो है, अगर वो गैर काबिल एतमाद हो गया तो फिर सारा दीन जो है एतमाद से खाली रह जाएगा। इसलिए यह बात अर्ज की जा रही, इसलिए दुआ करनी चाहिए कि सहाबा की अजमत, सहाबा की मोहब्बत और सहाबा की इताअत अल्लाह ताला उम्मत में पैदा फरमाए।